हेलो दोस्तों, आज हमारी दोपहर की प्लेट में है आलू का पराठा, मिर्च का अचार, टैटी का अचार, नमकीन और दही। दोस्तों, इन सब चीज़ों को रोज़ की प्लेट दिखाने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद होता है कि आप लोगों को आइडियाज़ आएँ कि हमें खाने में क्या क्या प्लेटें यूज़ बनानी चाहिए। कई लोगों को नहीं समझ में आता कि हम खाने में क्या बनाएं, इसलिए मैं ये प्लेट लगा के शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को खाने में सोचने में परेशानी ना हो। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। थैंक यू दोस्तों। ये देखिए, मैंने एक बाइट बनाया है और ये सीरियसली बहुत टेस्टी लगता है। देखिए दोस्तों, बहुत टेस्टी है। एक बार ये थाली आप भी ट्राई करें। मेरा दिखाने का यही सिर्फ और यही मोटिव होता है। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।